I am really privileged to be before you on this occasion, thinking of eminent educationist, statesman, philosopher, who has contributed much to the field of education. He has shown the path to this country in terms of secularism, integration, unity of the country, etc., etc. So we are here to again recall his contribution in several fields. He's a multifaceted personality. Many of them has been described him as personality of a diamond who has many faces. He was an orator, a writer. Somebody was saying he was a poet. And also, today, the chief guest was describing him that if the enough education has been given in the science, he would have been a definitely innovator. So, really, I'm privileged to be here before you to chair a session today morning. And for this, there are two important speakers, Dr. Anees Chishti from Pune. His talk will be on Maulana Azad and Fine Arts. And second speaker will be Professor Irfan Habib from NUPA. His topic on Maulana Azad and science and culture in post-independent in India. Because many of them knew Maulana Azad only is a philosopher, an Islamic scholar, but also his contribution to a field of art and also to field of science as really paying much to this country today. Because of him, there are many academies which are there, Sahitya Academy, Sangeet Academy, etc., etc. And also, whatever national labs are today is only his contribution, and because of his he was the instrument for that. I don't want to take much of my time and ask, I request the first speaker, Dr. Anees Chishti Saab, to present his paper. عجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم و تلک الایام دانشوران مجلس اور طلباء عزیز میں نے ابھی آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک بہت ہی مختصر سی آیت پڑھی جس کا ترجمہ ہے یہ تو زمانے کے نشیب و فراد ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں لوگ آتے ہیں اور جاتے ہیں تاریخ مرتب ہوتی رہتی ہے لیکن میرا معاملہ تو آج یہ ہے کہ بات کرنی کبھی مشکل بات کرنی مجھے مشکل کبھی ایسی تو نہ تھی کیونکہ جو ٹاپک دیا گیا ہے اور خاص طور سے نجم السحر میڈم نے یہ ٹاپک جو ہے بہت ہی خطرناک ریئر اور مولانا آزاد کی شخصیت کے یعنی مختلف جو پہلو ہیں اس کے ایک بہت بڑی زندگی کا ان کی احاطہ کرتا ہے اور اس کا عنوان ہے میرے اس قرطاس کا بیان اس کا عنوان ہے مولانا ابوالکلام آزاد اور فنون لطیفہ دنیا کی کوئی قوم بغیر تہذیب کی زندہ نہیں رہ سکتی اور کوئی تہذیب بغیر کسی قوم کے وجود میں نہیں آ سکتی افراد تہذیب کے پروردہ ہوتے ہیں اور تہذیبیں افراد کی پروردہ ہوتی ہیں گویا تہذیب اور سماج ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں مولانا ابوالکلام آزاد دو تہذیبوں کے پروردہ تھے یہ بڑی عجیب سی بات لگے گی آپ کو کہ مولانا ابوالکلام آزاد دو تہذیبوں کے پروردہ تھے ایک تھی حجازی تہذیب اور دوسری تھی بھارتی سنسکرتی وہ عالم کے قلب و جگر یعنی مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے اور 8-9 سال تک جوار حرم میں رہ کر یعنی اپنے کھیلنے کھانے کے دن مکے کی گلیوں میں گزار کر ہندوستان آئے تھے بچپن کی یادیں انسانی ذہن پر انمٹ نقوش چھوڑ جاتی ہیں بھلائے نہیں بھولتی یقیناً حجازی تہذیب نے مولانا کی آئندہ زندگی پر بڑا گہرا اثر ڈالا تھا جو ان کی زندگی کا گہرائی سے مطالعہ کرنے والوں کو محسوس بھی ہوتا ہے لیکن بھارتی سنسکرتی کے علاوہ ایک تیسری تہذیب بھی ہے
जो शौरी और गैर शौरी तौर पर मौलाना की ज़िंदगी को अहाता किए हुए है, और वो है उनकी अपनी निजी तहजीब। वो खुद एक तहजीब, खुद उन्होंने एक तहजीब जनरेट की थी, खुद उनकी अपनी पैदा करदे एक तख्लीक करदे एक तहजीब थी। उसकी मिसाल देखिए, लोग चाय में दूध को पसंद करेंगे, मौलाना बग़ैर दूध की चाय पियेंगे। लोग मिठास के आशिक हैं, मौलाना नमक पसंद करेंगे। लोग या तो सर्दी पसंद करते हैं या गर्मी, लेकिन मौलाना आज़ाद को कड़ाके की सर्दियों में सिर्फ लिहाफ ही नहीं बल्कि आतिशदान भी चाहिए, और सख्त गर्मियों में उन्हें पानी में तैरना रास आया था। लोग खाने के बाद कैलूला करते हैं, मौलाना खाने से पहले कैलूला करते थे। लोग आखिर शब में गहरी नींद सोते हैं, उस वक्त मौलाना जागते थे। ज़िंदगी की मुतज़ाद जहतें मौलाना की ज़िंदगी में रद्द कबूल की उस बुलंदी पर पहुंच गई थीं कि उन्हें न अंग्रेज़ों से डर लगता था और न ही वो पेशावर और फतवाबाज मौलवियों से घबराते थे कि कहीं गिरकर कॉम्प्रोमाइज़ कर लें। जब उन्होंने अहमदनगर जेल से आखिरी ख़त लिखा तो पता चला कि वो न सिर्फ गिना बल्कि मौसीकी और उससे आगे चलकर ओपेरा और नाटक के भी सिर्फ रसिया ही नहीं बल्कि मौसीकी में दर्क भी रखते हैं। कोट उन्हीं के ख़त से इक्तबास छोटा सा लिया गया है। मैं ज़िंदगी की एहतियाजों में से हर चीज़ के बग़ैर खुश रह सकता हूँ, बहुत अहम है। मैं ज़िंदगी के एहतियाजों में से हर चीज़ के बग़ैर खुश रह सकता हूँ, लेकिन मौसीकी के बग़ैर नहीं रह सकता। ये मौलाना का बयान है, दाढ़ी टोपी शेरवानी और तहज्जुद की नमाज के साथ ये बयान है। मैं ज़िंदगी के एहतियाजों में से हर चीज़ के बग़ैर खुश रह सकता हूँ, लेकिन मौसीकी के बग़ैर नहीं रह सकता। आवाज़ खुश मेरे लिए ज़िंदगी का सहारा, दिमागी काविशों का मुदावा और जिस्म दिल की सारी बीमारियों का इलाज है। अनकोट फ़नून लतीफ़ा की सबसे बेहतरीन फहरिस्त बंदी हमें इकबाल के शेर में मिलती है कि रंग हो या खिश्त संग चंग हो या हर्फ सौत मौजज़ाए फ़न की है खूने जिगर से नमूत। मौलाना आज़ाद भी फ़नून लतीफ़ा की दकीका संजियों में किसी तरह इकबाल से पीछे नहीं थे। फ़नून लतीफ़ा अगर हुस्न की मेराज है तो मौलाना हुस्न को चेहरे, ताजमहल, निशाद बाग, शायरी, मौसीकी, लहन, नगमा, नाटक, आलिमा ताहिरा, उम कुलसूम, शिकार कमरगा, मोहम्मद शाह रंगीला, वाजिद अली शाह, अबू नसर फ़ाराबी, इख़वान उस्सफ़ा, औरंगज़ेब, बैराम ख़ान, अब्दुर्रहीम ख़ान ख़ाना और मिर्ज़ा मजहर जाने जाना, यहाँ तक के अज़ान हरम मक्की और शेखुल मौज़िनीन शेख हसन की तरहीम सराई में भी तलाश कर लेते हैं। बचपन में मौलाना अज़ान की आवाज़ सुनते थे, हरम की अजान की आवाज़ सुनते थे। उस ज़माने में लाउडस्पीकर नहीं था और मौलाना का मकान हरम शरीफ से बिल्कुल करीब था। वो कहते हैं कि मैं अपने बालाखानी की खिड़की से देखता था तो हरम के मीनारों की कंदीलें दिखाई देती थी, कितने करीब रहते थे। और जब अजान होती थी तो वहाँ पर कई अजानों का रिवाज था और उसमें सबसे पहले शेखुल मौज़िनीन जो होते थे वो तरहीम सराई करते थे। नमाज अजान से पहले कुछ इबारतें पढ़ी जाती थीं जिसके अंदर सलातो सलाम और दुरूद शरीफ और इस तरह की दुआएं मगफरतें वगैरह होती थी, उसको तरहीम सराई कहते थे। तो शेखुल मौज़िनीन की जो शेख हसन थे उनकी आवाज़, उसके अंदर वो सुर और लय तलाश करते थे। एक तरफ मौलाना यूरोप के बाजारी नगमों से लेकर पेशावर नगमा सराओं से महजूज होने की सलाहियत रखते हैं तो दूसरी तरफ उम्मे कुलसूम को थर्राती हुई चीख कहकर मुखातिब होते हैं। अमीर खुसरो की ईजाद सितार न सिर्फ ये कि वो सितार की न सिर्फ ये कि वो दिलदादा हैं बल्कि ताजमहल की छत पर वो ताज और जमुना को गवाह रखकर सितार की धुन छेड़ते हैं और कहते हैं कि कोट चारों तरफ ताज के मीनारे सर उठाए खड़े थे, बुर्जियाँ दम बखुद बैठी थीं, बीच में चांदनी से धुला हुआ मरमरी गुंबद अपनी कुर्सी पर बेहिसो हरकत मुतमक्किन था, नीचे जमुना की रुपहली जदवलें बल खा खा कर दौड़ रही थीं। नूर व ज़ुल्मत की इस मिली जुली फिजा में अचानक पर्दहाए सितार से नालहाए बेहर्फ उठते और हवा की लहरों पर बेरोक तैरने लगते। आसमान से तारे झड़ रहे थे और मेरी उंगली के जख्मों से नगमे। जब शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था
उस वक्त उसने सोचा भी ना होगा कि मेरे 300 साल बाद वजूद में आने वाले नए हिंदुस्तान का वजीर तालीम उसकी छत पर बैठकर रंग खिश्त संग और चंग का इतना हसीन इम्तिजाज तरतीब देगा जो न सिर्फ बजाने वाली की ही रूहानी सेहत के लिए बल्कि आने वाले हिंदुस्तान की कौमी सेहत के लिए भी मददगार साबित होगा। देखिए, मसला सिर्फ फ़नून लतीफ़ा के वजूद का ही नहीं है बल्कि उसके अदब वजूद से पैदा होने वाले मसाइल का भी है। यानी जहाँ फ़नून लतीफ़ा नहीं होते, जिस स्कूल कॉलेज या समाज के अंदर फ़नून लतीफ़ा उपज नहीं पाते, पैदा नहीं हो पाते, या हम किसी वजह से फतवाबाजों की वजह से उनसे दूर रहते हैं, फ़नून लतीफ़ा का मतलब सिर्फ मौसीकी ही नहीं, गिना ही नहीं बल्कि और बहुत सारी चीज़ें फ़नून लतीफ़ा पे में आती हैं। उसकी बेहतरीन मिसाल ताजमहल है। तो जब कोई मिल्लत, कोई कौम फ़नून लतीफ़ा से दूर होती है तो देखिए क्या वजूद में आता है। जो अफराद या कौमें फ़नून लतीफ़ा में यकीन नहीं रखती, वो जर्मनी और यूरोप की ईंट से ईंट बजा देती हैं, बाबरी मस्जिद शहीद करती हैं और ताजमहल को मिसमार करने के दर पे रहती हैं। यही लोग बामियान में गौतम बुद्ध की मूर्तियों को तबाह करने के मुर्तकिब होते हैं। यही लोग होते हैं जो फ़नून लतीफ़ा से किनारकशी अख्तियार करते हैं। वो अफगानिस्तान बामियान में बुद्ध की मूर्तियों को तबाह करते हैं। हिटलर वेजिटेरियन वाक़ हुआ था। एक छोटी सी मिसाल हिटलर की किताब जो है माइन कैंप से मैंने ली है। हिटलर वेजिटेरियन वाक़ हुआ था। हिटलर तो जानते हैं सब, तलबा ख़ास तौर से। वो बुनियादी तौर पर मुसव्विर पेंटर था। अडोल्फ हिटलर शायद जेनेवा के स्कूल ऑफ आर्ट में दाखिला लेना चाहता था, लेकिन उसके सख्तगीर बाप अलॉयस हिटलर की शदीद ख्वाहिश थी कि वह ऑस्ट्रिया में कस्टम अफसर बने और उसने अडोल्फ हिटलर का दाखिला लिंज नामी एक गांव में, एक देहात में, उसके रियल शूल स्कूल नामी एक छोटे से टेक्निकल स्कूल में हिटलर का दाखिला करवा दिया, जहां वो बुरी तरह नाकाम हो गया। वो पेंटर बनना चाहता था, उसको उसके हाथ में रंदा पकड़वा दिया उसने, यानी आर्टिस्ट के हाथ में हल पकड़वा दिया उसने। और एक वक्त ऐसा आया कि स्कूल इंतजामिया ने अडोल्फ का नाम हमेशा के लिए खारिज कर दिया। अडोल्फ की नाकामी ने उसे सरतापा बागी बना दिया। उसने पहले नाजी पार्टी, फिर फौज में दाखिला लिया और देखते ही देखते जर्मनी का डिक्टेटर बन बैठा। और तारीख ने देखा कि उसने जर्मनी की पहली जंग अजीम में नाकामी का बदला लेने के लिए लाखों लाख इंसानों को मौत के घाट उतार दिया। तालीमी तहकुम रेजी ने बाज़ मरतबा आलम इंसानियत के लिए बड़े खूबसूरत गम खाने खरीदे हैं। हिटलर को अगर स्कूल ऑफ आर्ट में दाखिला मिल जाता तो आलम इंसानियत में शायद मौत की सिस्कार के बजाय मसरतों के नगमे गूंजते और दुनिया एक जालिम जाबिर हुक्मरान से महफूज रहती। फ़नून लतीफ़ा कल्ब व नज़र में वसअतें पैदा करते हैं और रूह जिस्म को यकसानियत यानी मोनोटनी से बचाते हैं। अगर गुस्ताखी ना हो तो नहायत अदब से ये कहा जा सकता है कि मौलाना बागियाना जहन लेकर पैदा हुए थे। उन्होंने पीरी मुरीदी और चूमा चाटी वाली खानदानी रिवायत से बगावत की थी। वो अंग्रेजी साम्राज्य के खिलाफ बचपन से ही एक बागियाना फिक्र रखते थे। वो गांधी और नेहरू से बाद में मिले हैं, लेकिन बिपिन चंद्र पाल, अरविंद घोष और सी आर दास से पहले मिले। ये मुलाकात उस दौर में एक न्यूज़ का दर्जा रखती थी। ये सब इनकलाबी अफराद थे और मौलाना नौजवान, बिल्कुल नौजवान, 17-18 साल की उम्र थी उनकी। ये सब इनकलाबी अफराद थे। सीनियर लीडर अपने जज्बात पर काबू रख सकते हैं, लेकिन यह नौजवानों के बस की बात नहीं। मौलाना की बागियाना जहनियत को मुस्बत रुख अता करने में उनकी फ़नून लतीफ़ा से वाबस्तगी ने बहुत अहम किरदार अदा किया है। मौलाना जिस वक्त वजारत तालीम का चार्ज लिया, उस वक्त मुल्क में कई फैक्टर काम कर रहे थे। कांग्रेसी, मुस्लिम लीगी, अलीगढ़ तहरीक, मज़हब पसंद अनासिर, फिर उनमें हिंदू और मुसलमानों की कोई कैद न थी। इन सब में लॉर्ड बेकाले की बरपा करदा सेकुलर तालीम और उसके साथ नेहरू, लॉर्ड माउंटबेटन और कृष्णा मेनन का तैयार करदा इश्तिमाली और इश्तराकी मनसूबा धीरे धीरे अंडर करंट की तरह हर तालीमी पॉलिसी में जेर ज़मीन काम कर रहा था। मौलाना दिलेर थे, बेबाक थे, उनके अखलास पर किसी शुबे की गुंजाइश न थी। उनके बड़े तालीमी कारनामों में यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन का क़याम है, जो आज भी मुल्क में यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के नाम से काम कर रहा है। उसकी सदारत के लिए मौलाना ने जुनूब से डॉक्टर राधाकृष्णन को और शुमाल से डॉक्टर जाकिर हुसैन को बहसियत रुकन मुंतखब किया।
इसके अलावा ललित कला अकादमी, एटमी खिलाई और इल्म आगही के मैदान में आज जो आईटी है, आज जो एटमिक एनर्जी काम कर रही है, इस मैदान में पहुंचाने के लिए मौलाना की जहनी काविशों को बड़ा दखल है, क्योंकि उनके दिमाग में मुस्तकबिल के रोशन भारत का एक सोचा समझा मंसूबा था। कहते हैं फन खत्ताती और तुकरा नवीसी फनों ने लतीफ़ा की मेराज है, क्योंकि इस फन के इजहार में खत्तात और लफ्ज सास का अंदरून पूरी कुव्वत के साथ सफ़े किरतास और संग पर पत्थर पर मुर्तसिम होता है। इस फन में फनकार की सिर्फ असबी उजलाती निज़ाम न्यूरो मस्कुलर सिस्टम ही नहीं, बल्कि उसकी अखलाकी और रूहानी बालिदगी भी जाहिर होती है। मौलाना जैसा फनून लतीफ़ा पर मर मिटने वाला शख्स खत्तातों और कातिबों का आशिक ज़ार होना चाहिए था। मैडम, मैं यहाँ पर एक तजवीज़ पेश कर रहा हूँ, पता नहीं इस सेमिनार की कुछ तजावीज़ मुरतब होने वाली है या नहीं होने वाली है। बहरहाल एक तजवीज़ है गोशे गुजार आपके, चाहे तो इसको तजावीज़ की तरतीब में आप इसको शामिल कर सकती हैं। मौलाना जैसा फनून लतीफ़ा पर मर मिटने वाला शख्स खत्तातों और कातिबों का आशिक ज़ार होना चाहिए था। मौलाना सहाफ़ी थे, मुसनिफ थे, तर्जमान कुरान थे, फिर यह कि उनकी जमालियाती हिस एस्थेटिक सेंस ज़रबुल मसल थी। उन्होंने 7 जाती अखबारात निकाले और 6 अखबारों में मुलाजमत की। तर्जमान कुरान की 4 जखीम जिल्दों के अलावा उनकी तकरीबन 1 दर्जन तसानीफ उनकी हयात में ही मंजर आम पर आईं, लेकिन किसी किताब और अखबार की इशात के लिए उन्होंने कातिबों के दर की खाक नहीं छानी, बल्कि अपनी तकरीबन हर किताब और अखबार को नस्ख टाइप पर छपवाने का अहतमाम किया। हाँ, अलबत्ता अच्छे से अच्छे नस्ख टाइप यानी अरबी रस्मुल खत की तलाश में वो ज़रूर रहे। मौलाना इम्तियाज अली खां अर्शी ने 1937 में जब मकातिब गालिब मुरतब करके खूबसूरत नस्ख टाइप में मुंबई से छपवाया, तो मौलाना अपनी मसरत का इजहार इन लफ्ज़ों में करते हैं, कोट, खसूसियत के साथ मुझे इस बात से खुशी हुई कि तबात के लिए नस्ख टाइप इख्तियार किया गया, जिससे बेहतर टाइप उर्दू तबात के लिए नहीं हो सकता, अनकोट। ये जुमले दरअसल कातिबों से छुटकारे का ऐलान नहीं है, बल्कि उर्दू को आलमी मेयार और सतह पर ला खड़ा करने के लिए मौलाना की सोच के गम्माज हैं। उर्दू की तरक्की की तारीख में वो नहायत मनहूस दिन था जब हमने उर्दू तबात के लिए नस्तालीक यानी ईरानी रस्मुल खत इख्तियार किया। बहुत बोल्ड स्टेटमेंट है, लेकिन चूंकि मैं उस कूचे से वाकिफ हूँ और यहाँ के बैठे हुए अक्सर अफराद जानते हैं कि फोटोग्राफी के लिए हमने कितना काम किया, कैलीग्राफी के लिए कितना काम किया, उसका सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए, तो वो नहायत मनहूस दिन था जब हमने ईरानी रस्मुल खत यानी नस्तालीक जिसे हम कहते हैं उसको उर्दू के रस्मुल खत के तौर पे अख्तियार किया। इसकी वजह से हम आम दुनिया से आगही यानी आईटी सनत की हद तक कट कर रह गए, और आज तक उर्दू के लिए कोई ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार नहीं किया जा सका जो आलमी मेयारियत यानी स्टैंडर्डाइजेशन पर खरा उतरे और जिसमें बिला तकल्लुफ ईमेल भेजा जा सके और दूसरी आलमी जबानों के साथ कॉम्पेटिबल भी हो। आज मुल्क भर में छपने वाली सारी उर्दू किताबों का फॉन्ट एक ही है, जैसे स्कूली बच्चे यकसा यूनिफॉर्म पहने 15 अगस्त की परेड कर रहे हो। अब भी वक्त नहीं गया और अरबाब हल्लाक बैठकर फैसला करें कि उर्दू की तबात के लिए बजाय नस्तालीक के नस्क का इस्तेमाल जारी किया जाए। फन संगतराशी मुसविरी की शहजहती यानी 6 डायमेंशनल शक्ल है, इफेक्ट है। फनून लतीफ़ा के रसिया के लिए इससे मफर मुमकिन नहीं, यानी संगतराशी से भी मौलाना बहुत हद तक वाकिफ थे, मुतासिर थे, और दुनिया के बड़े बड़े संगतराशों का और मुजस्मा साजों का उन्होंने न सिर्फ ये जिक्र किया है बल्कि बहुत तारीफ की है अपनी तहरीरों में। फनून लतीफ़ा के रसिया के लिए इससे मफर मुमकिन नहीं। मौलाना ने 1935 में जब सूरह काफ़ की तफसीर के साथ तर्जमान कुरान शाई किया तो उसमें ज़ुल्करनैन को शहनशाह खौरस किसरा को करार दिया और कारीन की फहमाइश के लिए उसके संगीन मुजस्मे का एक फ़ोटो भी छाप दिया। कुरान के अंदर कुरान की तफसीर में उसका फ़ोटो मौलाना ने छाप दिया। देखिए कितना बोल्ड मौलाना का ये काम है, ये एक अजीब मौलाना की सोच है। तो उसके मुजस्मे का एक फ़ोटो भी छाप दिया। ये अलग बात बहस है कि उसके असरात क्या हुए, लेकिन अपनी बात की तरसील के लिए उन्होंने फ़न लतीफ़ के जिस टीचिंग एड का इस्तेमाल किया वो काबिल तारीफ़ है। तातु बेदार शवि नाले कशीदम वरना
तातु बेदार शवि नाले कशीदम वरना इश्कारीस्त के बे आफुगां नींस कुनंद। मिर्ज़ा गालिब ने सिपागरी को शायरी पर तरजीह दी थी और ये कहा था कि सौपुश्त से है पेशाए आबा सिपागरी, सौपुश्त से है पेशाए आबा सिपागरी, कुछ शायरी जरिया इज्जत नहीं मुझे। सिपागिरी में एक जान का जिया है सो ऐसा जिया नहीं, लेकिन फ़नून लतीफ़ा के लिए कहना पड़ता है कि आहिस्ता खराम बल्कि मखराम, चल आहिस्ता चल लेकिन तू न चले तो अच्छा है, क्यों जेरे कदमत हज़ार जान अस्त, क्योंकि तेरे कदम के नीचे हज़ारों दिल हज़ारों कल्ब पड़े हुए हैं। वाला खदशा हमेशा बना रहता है, उसकी बारीकी और लताफत हर एक के बस का रोग नहीं, इसके लिए या तो शाहजहां या अबुल कलाम को पैदा होना पड़ता है और ये शख्सियतें रोज़ रोज़ पैदा नहीं होती। हमें चंद सुतूर में मौलाना आज़ाद की शख्सियत के अहाता करने का नज़ारा है और न सलाहियत। लोग कहते हैं कि मौलाना आज़ाद अपनी ज़ात में एक अंजुमन थे, हम कहते हैं कि मौलाना आज़ाद अपनी ज़ात में एक तहजीब थे, एक मुकम्मल तहजीब जिसमें हिजाजी अजमी भारतीय और सबसे बढ़कर ये कि उसमें ख़ुद मौलाना की शख्सियत का निजी रंग भी साफ झलकता था। इसीलिए उनकी वजारत तालीम बाद मुखालिफ के झक्कड़ों में भी अपना चिराग रोशन रख सकी और मैं नहीं समझता कि मौलाना के बाद इस खिला को पुर करने वाली कोई शख्सियत पैदा हुई। आए ओ शाख गए वादे फरदा लेकर, आए ओ शाख गए वादे फरदा लेकर, अब उन्हें ढूंढ चरागे रुखे जेबा लेकर, अब उन्हें ढूंढ चरागे रुखे जेबा लेकर। मैं बहुत माफ़ी के साथ शुरू करूंगा क्योंकि मेरी ज़बान उर्दू है, लेकिन ऐसे प्लेटफॉर्म से बोलने की जरूरत मैं नहीं कर सकता क्योंकि बहुत कम मौके होते हैं जहां अपनी ज़बान को फॉर्मली प्लेटफॉर्म से इस्तेमाल किया जाए और वो भी उर्दू के माहिरीन के सामने, तो और इतनी अच्छी तकरीर के बाद तो कोई ज़रूरत करने का मेरे मजाल हो ही नहीं सकती। कुछ कोशिश करता भी अगर ऐसा न सुना होता, लेकिन अब इसके बाद तो मुश्किल ही है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कोशिश करूँगा कि बीच में मिली जुली ज़बान में बात की जाए। चिश्ती साहब ने वैसे भी मेरा काम काफ़ी आसान कर दिया क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो मुझे अपने उसमें उठानी थी, लेकिन वो कल्चर से मुतालिक बहुत सी चीज़ें चिश्ती साहब ने काफ़ी तफसील में आपके सामने रखी हैं और जिसको कुछ आगे बढ़ाने की मैं कोशिश कर सकता हूँ, उसमें कुछ जोड़ने की कोशिश मेरे ख्याल से मेरी ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो ऐसे एक्सपर्ट की तरह से उन्होंने बयान किया है कि वो उसमें कोई गुंजाइश कोई ख़ास नहीं बची है। जो मैं सोचा था मैं आपके सामने कहूँगा, उसके अलावा कुछ बातें सुबह से सुनी हैं और चिश्ती साहब ने भी कुछ बातें कहीं, उसमें कुछ थोड़ा जोड़ना चाहता हूँ। पहले मौलाना आज़ाद की शख्सियत, अफसोस की बात यह है कि मौलाना आज़ाद की शख्सियत के बारे में इतनी कम आगाही है हमारे हिंदू मुल्क में, जो एक बहुत शर्म की बात है कि वो उन तीन चार लोगों में थे हमारी आज़ादी की तहरीक के सतूनों में। महात्मा गांधी के बाद दो या तीन लोगों में उनका शुमार है, उनको पहले रख दीजिए या दूसरे पे रख दीजिए, लेकिन वो दो से नीचे नहीं उनका नंबर आ सकता, इतने इम्पोर्टेंट लोगों में वो उनका शुमार होता है। लेकिन उसके बावजूद हम लोगों ने, मुल्क ने उनको याद नहीं रखा है। कुछ जिम्मेदारी मुसलमानों पर सौंप दी गई कि साहब मुसलमानों के मौलाना थे तो मुसलमान याद करें हिंदुस्तान के, बाकी हिंदुस्तानियों को क्या ज़रूरत है, जिससे कोई मतलब नहीं है। मतलब मौलाना आज़ाद ने कभी अपने आप को मुसलमानों का लीडर डिक्लेयर नहीं किया, वो हिंदुस्तान के लीडर थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर थे जैसे जवाहरलाल नेहरू थे, सरदार पटेल थे, तो उनमें क्या क्या फ़र्क है। और उस तहरीक के वो बराबर के शरीक थे जैसे और लोग थे, और उन्होंने जब भी अपील की वो एक नेशनल लीडर की तरह अपील की उस लड़ाई में। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो आज़ादी के बाद मुसलमानों के लीडर होकर रह गए और मुसलमानों की जो हालत मुल्क में रही है तालीम में, वो जो वो रोटी रोज़ी के लिए करना चाहिए था वो नहीं कर पा रहे, तो मौलाना आज़ाद को क्या याद करते। अब हालात कुछ सुधरे हैं तो मुसलमानों ने भी याद करना शुरू किया है और मुल्क ने भी याद करना शुरू किया, तो उस मतलब ये एक बड़ा अजीब आयरनी है कि अपने ही मुल्क के ऐसे लीडर को हम भूले। अब इस कॉन्टेक्स्ट में
अगर आप मौलाना आजाद की ज़िंदगी को देखें और उनकी शुरुआत जिसका जिक्र अभी चिश्ती साहब ने भी किया कि वो अनुशीलन समिति युगांतर में अपना इनकलाबी रोल अदा करना चाहते हैं, तो लोगों ने उनको मेम्बर नहीं बनाया कि मुसलमान होते हुए आप पर यकीन कैसे किया जा सकता है कि आप इसमें आएंगे, और आ रहे हैं तो आप अच्छी नीयत से आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो काफ़ी वक्त लगा उनको ये साबित करने में कि वो वाकई हिंदुस्तान की तहरीक, आज़ादी की तहरीक के लिए उस ऑर्गेनाइजेशन को, उस अंडरग्राउंड बॉडी को, युगांतर अनुशीलन को ज्वाइन करना चाहते हैं। तो मौलाना आज़ाद का तो ये रोल है, शुरुआती रोल एक आज़ादी के मुजाहिद के तरह से, कि उन्होंने कभी अपने आप को मुसलमान की तरह से नहीं देखा, है ना, और आज़ाद हिंदुस्तान उनको मुसलमान बनाता है, मुसलमानों को लीडर बनाता है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा एक कंपैरेटिव वो देना चाहता हूँ कि मौलाना आज़ाद ने खुद ऐसी जगह से शुरुआत की जहाँ मुसलमान जाते भी नहीं थे, है ना, तो उन्होंने अपने आप को कभी महदूद ही नहीं रखा कि मुसलमान की तरह से वो शामिल हों। वो एक आज़ादी की लड़ाई के एक सिपाही की तरह से आए, हिंदू मुसलमान का उन्होंने इस बात में सोचा ही नहीं। हिंदुओं के बीच में काम करना है कोई बात नहीं, वो गीता की बात करते हैं, मैं कुरान से इंस्पिरेशन लूँगा ना, लोग गीता कृष्ण की एक इंस्पिरेशन था, गीता रहस्य की बात होती थी। तो ये एक उस माहौल में उन्होंने लड़ाई शुरू की आज़ादी की। तो मुझे लगता नहीं है कि मौलाना के अलावा कोई और हिंदुस्तान का आज़ादी का सिपाही उस लेवल का इस मयार पर हो जिस पर मौलाना आज़ाद थे, जो इस हिंदू और मुसलमान मज़हब की जो तफरीक थी उससे इतना ऊपर उठा हो। हर आदमी कहीं ना कहीं जुड़ा है, लेकिन मौलाना आज़ाद ने बहुत शुरू की ज़िंदगी में ही इस फ़र्क को मिटाने की कोशिश की अपने एक्शन से। थ्योरी में तो बहुत लोग करते हैं, किताबें लिखेंगे और तकरीर करेंगे, उन्होंने एक्शन में करके दिखाया, ज्वाइन करके और उसमें शामिल हो गया। तो मौलाना आज़ाद का ये एक बहुत बड़ा रोल है जो आम तौर से बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग लिखते हैं, हमारे हिस्टोरियंस ने बहुत कम उसको उजागर किया, लिखा ही नहीं, काम ही इतना लिमिटेड हुआ है तो उसमें लिखने की कोई मतलब गुंजाइश ही नहीं है। दूसरी चीज़ जो उनकी ज़िंदगी की एक अहम चीज़ है, मैं उनको कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहा हूँ, आज के कॉन्टेक्स्ट में जो हमारा हिंदुस्तान का आज का कॉन्टेक्स्ट है उसमें एजुकेशन में ख़ास तौर से, जिसका क्रेडिट उनको नहीं दे पाया हिंदुस्तान। और आज भी जब राइट टू एजुकेशन एक्ट की बात होती है, पूरे पार्लियामेंट में पास हो गया बिल, बड़ी डिबेट उसके बारे में हुई, लेकिन बहुत ही कम लोगों ने उसको मौलाना आज़ाद से जोड़ने की बात की। क्या मौलाना आज़ाद ने कुछ इसमें कंट्रीब्यूट किया था, या उनका कुछ रोल है, या उनको कुछ क्रेडिट दिया जा सकता है? कोई इस बारे में बात नहीं करता है। मौलाना आज़ाद ने पहले दिन से, जब वो एजुकेशन मिनिस्टर बने, इंटरिम गवर्नमेंट से लेकर 46-47 से लेकर, उनकी जितनी स्पीचेज हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज स्पीचेज, उसमें आप देखिए, फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन, ये उनका एक अल्टीमेट, एक कोर ऑफ हिज ओन अंडरस्टैंडिंग ऑफ एजुकेशन पॉलिसी ऑफ फ्री इंडिपेंडेंट इंडिया। उन्होंने साफ तौर से कहा कि साहब, फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन शुड बी द कोर ऑफ आर एजुकेशनल डेवलपमेंट। अब राइट टू एजुकेशन क्या है? एजुकेशन उसी का एक दूसरी फॉर्म में आपने एक पार्लियामेंट में पास करके, अब जाहिर है कि मॉडर्न ज़माना है, 60 साल हो गए उस बात को, बहुत से डेवलपमेंट हुए हैं, लेकिन उसकी बेसिक जो अंडरस्टैंडिंग है वो मौलाना आज़ाद ने अपनी स्पीचेज़ में, अपनी राइटिंग्स में, अपने एजुकेशन मिनिस्टर के नाते से, अपने जो काम है उसमें उन्होंने कोशिश किया उसको पूरी करने की। आप शुरू के उनका पीरियड देखिए, 47, 48, 49, जितनी भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हैं, जितनी उनकी कॉन्वोकेशन एड्रेसेज हैं जगह जगह, वो ये कहते थे कि साहब, फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन होना चाहिए, लेकिन पैसा कहाँ से लाएं? एलोकेशन 1% है। वही डिबेट आज भी हो रही है कि राइट टू एजुकेशन है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट कैसे कीजिएगा, पैसा तो है नहीं। तो उस वक्त भी मौलाना आज़ाद ने यही देखा कि साहब, पैसा तो था नहीं, 1% एलोकेशन बजट का है एजुकेशन पर, तो आप कहाँ से लाएंगे पैसा? लेकिन उसके बावजूद वो अपना डिसअपॉइंटमेंट एक्सप्रेस करते रहते थे, लेकिन कमिटमेंट उनका बरकरार रहा जब तक वो 1958 में, जब तक उनका इंतकाल हुआ, और आखिर वक्त तक डिसअपॉइंटेड थे। बात की स्पीचेज उनकी पढ़ी है तो बहुत डिसअपॉइंटेड है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से, जवाहरलाल नेहरू से, और अपने और साथियों से, कि किसी ने कोई मदद उनकी इस मुद्दे पर नहीं की, जबकि उनका कमिटमेंट कंप्लीट था फ्रॉम डे वन। तो ये एक
एक हमारी जिम्मेदारी है हमारे इस आज़ाद हिंदुस्तान की कि कम से कम उनको जो उनको क्रेडिट है वो उनको ड्यू देना चाहिए। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप नहीं भी बात करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप अपना काम कीजिए की जाइए, वो होता रहेगा। लेकिन मौलाना आज़ाद को याद रखना इन कुछ मुद्दों पर, डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन की बात होती है आजकल, तो वो उनका शुरू में आप उनकी बात देखिए, वो कहते थे कि साहब एजुकेशन शुड बी इम्पार्टेड बियॉन्ड कास्ट क्लास रीजन, उसमें कोई किसी तरह का डिप्रिवेशन नहीं होना चाहिए। 150 साल से जो कॉलोनियल गवर्नमेंट हमारे यहाँ थी उसने हमें डिप्राइव्ड रखा बहुत सारे सेक्शंस को, तो हमें अपनी एजुकेशन में उस सब चीज़ से ऊपर उठ के एजुकेशन प्रोवाइड करनी चाहिए। तो उनके जो ये कमिटमेंट्स हैं जो आज जिनको हम बहुत वैल्यू करते हैं, ये कमिटमेंट्स बहुत नए नहीं हैं, ये मौलाना आज़ाद को उन सब चीज़ का क्रेडिट जाता है एज ए फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर, जिसकी उन्होंने कोशिश फ्रॉम डे वन उन्होंने की, लेकिन उसके बारे में हम आमतौर से बहुत ही कम बात करते हैं। जो मेन चीज़ मैं आपके सामने कहना चाहता था, ये तो मैंने एक से सुबह से सुन के कुछ बातें सोचा कुछ उसमें ऐड किया जाए। मेरा अपना जो कमिटमेंट है वो एज ए हिस्टोरियन ऑफ साइंस, जो मैंने कुछ पिछले 28-30 साल में काम किया है 19वीं सेंचुरी में, उसको उसके कॉन्टेक्स्ट में मैं कुछ कहना चाहता था। मौलाना आज़ाद का अपना कमिटमेंट क्या था, मौलाना आज़ाद सिर्फ साइंस के मिनिस्टर, सिर्फ एजुकेशन के मिनिस्टर नहीं थे, वो मिनिस्टर ऑफ साइंस, मिनिस्टर ऑफ कल्चर, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, तीनों डिपार्टमेंट उनके पास थे। तो एजुकेशन में UGC का बनना और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का बनना उनकी जिम्मेदारी थी, लेकिन उसके साथ साथ जितने साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस हैं CSR इंक्लूडेड, वो सब मौलाना आज़ाद के ही क़यादत में उनकी लीडरशिप में कायम हुए। तो मेरा अपना जो पिछले कुछ साल से काम है वो इस्लाम और साइंस पर मैं कुछ कोशिश कर रहा हूँ, जो मेरी किताब आने वाली है 6 महीने में, और उसमें मेरा अपना इस्लाम की हिस्ट्री से मेरा ताल्लुक नहीं है उस किताब में, मैं सिर्फ पोलेमिकल एक जो एंगेजमेंट है हमारे आज के इस्लामी या इस्लामिक स्कॉलर्स के साथ, ख़ास तौर से यूरोप और अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में काफ़ी कुछ इस्लामिक स्कॉलर्स हैं, फ़िलासफ़र्स हैं, जिन्होंने कुछ दिन से तहरीक शुरू किया कि साहब इस्लामिक साइंस भी कोई चीज़ है, और उसका इन्फेक्शन हमारे हिंदुस्तान में भी लगा काफ़ी लोगों को, और वो एक इस्लामिक साइंस को वो एक मॉडर्न साइंस के क्रिटिक के बदले या के एवज़ में पेश करना चाहते हैं। और तो उस कॉन्टेक्स्ट में मैं कुछ कहना चाहता हूँ मौलाना आज़ाद को उसमें शामिल करके, कि हाउ ही हेल्प्स मी इन एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग द कंसेप्ट ऑफ साइंस विद इन इस्लाम vis-a-vis मॉडर्न साइंस। कुछ लिखा है मैंने अंग्रेज़ी में, उसको बीच में से मैं उर्दू में बात करेंगे, फिर कुछ थोड़ा मैं अंग्रेज़ी में पढ़ता हूँ। मौलाना आज़ाद कमिटमेंट टू मॉडर्न साइंटिफिक एंड टेक्निकल एजुकेशन इज इम्पॉर्टेंट टू रिकॉल टुडे, जैसे मैंने भी कहा, पर्टिकुलरली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इस्लाम वेयर अ डिबेट इज बींग हेल्ड whether modern science is Islamic enough for the believers or they need to have their own brand of Islamic science. मतलब ये एक बड़ी सीरियस डिबेट है, पता नहीं आप कुछ लोग वाकिफ हैं उससे कि नहीं, या वो लिटरेचर अवेलेबल यहाँ पे है कि नहीं, लेकिन ये काफ़ी सीरियसली इस डिबेट को कुछ लोग बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। A sizable section of Islamic intellectuals in Euro-American universities as well as in Turkey, in Malaysia and even in India have been aggressively proposing that modern science is Christian in spirit and inspiration and thus is against the basic Islamic values and fundamentals. The stridency of global political Islam and its reductionism can be seen in the intellectual debates and writings where all sources of knowledge including that of science can be reduced to Quran and Hadith. Matlab in logon ka main mudda ye hai कि इस्लामिक साइंस या साइंस जो जो हमारे जो बिलीवर्स हैं उनके लिए जो साइंस है वो सिर्फ वही साइंस जायज़ या हलाल हो सकती है। हलाल का वर्ड भी इस्तेमाल किया है काफ़ी लोगों ने, ज़ियाउद्दीन सरदार, हलाल साइंस और हराम साइंस ने साइंस को भी हलाल और हराम कर दिया। गोश्त ही हलाल हराम नहीं होता, साइंस भी होती है। तो वो उसमें कोशिश ही की जा रही है कि साहब जो साइंस कुरान से साबित की जा सके या हदीस से साबित की जा सके वही जायज़ साइंस है, उसके अलावा
अगर उसमें आप साबित नहीं कर सकते तो आपको उससे फासला रखना पड़ेगा, आप एज ए बिलीवर वो आप परसू नहीं कर सकते। तो ये एक मेरे हिसाब से एक बहुत ही डेंजरस ट्रेंड है जिसका जिसका थोड़ा जवाब दिया जाना चाहिए। मौलाना आजाद हैड कैटेगोरिकली पॉइंटेड आउट एट सेवरल प्लेसेस इन हिज राइटिंग्स पर्टिकुलरली इन तर्जुमान दैट वी कैनॉट एक्सपेक्ट द फैक्ट्स ऑफ हिस्ट्री एंड साइंस इन द कुरान। मौलाना आजाद ने कई जगह लिखा है, अपने तर्जुमान में भी लिखा है कि कुरान में आप तारीख ढूंढें या साइंस ढूंढें ये आपकी हिमाकत है। कुरान का मतलब ये नहीं है कि आपको उससे साइंस पढ़ने की साइंटिफिक टेक्स्ट है, उससे आपको इशारतन बहुत सी चीज़ें मिलेंगी, वो ज़िंदगी के हर आस्पेक्ट पर आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। लेकिन आप साइंस पढ़ने के लिए ये कहें कि सिर्फ कुरान ही काफ़ी है, वो एक बहुत ही हिमाकत की बात है। आज़ाद इवन अवॉइडेड फाइंडिंग कन्फर्मेशन ऑफ द लेटेस्ट साइंटिफिक डिस्कवरीज इन कुरान। ही सेड द एम ऑफ द कुरान ही सेड इज टू इन्वाइट द अटेंशन ऑफ मैन टू हिज गॉड्स पावर एंड विजडम एंड नॉट टू मेक एन एक्सपोजिशन ऑफ द क्रिएशन ऑफ द यूनिवर्स। तो ये बहुत ही क्लियरली मौलाना आजाद ने लिखा है। नाउ इन दिस कॉन्टेक्स्ट वी कैन से दैट द प्रॉफिट ऑफ इस्लाम हिमसेल्फ कॉन्शियसली एनकरेज्ड द बिलीवर्स टू बोरो आइडियाज एंड एक्सपेंड द होराइजन ऑफ नॉलेज फ्रॉम ऑल पॉसिबल सोर्सेज। लाइक प्रॉफिट की आप हदीस आप पढ़ें या कुरान से भी दें, उसमें कहीं कोई ये नहीं है कि उसमें कहीं मुसलमानों को महदूद किया गया हो कि आप कुरान से ही आप इल्म हासिल कर सकते हैं या हदीस ट्रेडिशन से ही आप इल्म हासिल कर सकते हैं। द प्रॉफिट इवन सेड वंस दैट ही हु ट्रेवल्स इन सर्च ऑफ नॉलेज टू हिम गॉड शोज द वे टू पैराडाइज। ही नेवर क्वालिफाइड दैट वन हैज टू ट्रेवल ओनली विद इन दारुल इस्लाम एंड नॉट एल्सवेयर। देयर इज नो इंस्टेंस where the Prophet insists that Quran has to be the only source of scientific knowledge. The finality being espoused today came in from 11th century onwards when free thinkers like Mutazilites lost to Asharites led to none other than even Al-Ghazali himself. This led to a decisive break between two phases of Islam. One, an early phase where syncretism was the spirit, while the latter phase was marked by closure, where we see के उसमें काफ़ी हद तक लाइक शुरू का जो पीरियड है 300-400 साल का, चाहे वो अब्बासी खलीफाओं का पीरियड हो, बैतुल हिकमा का पीरियड हो जहाँ इससे इतने तर्जुमे इस्लाम में हुए और साइंस की गोल्डन एज ऑफ साइंस इन इस्लाम कहा जाता है उस पीरियड को 300 साल, जहाँ हिंदुस्तान से सूर्य सिद्धांत और सिद्धांत शिरोमणि और कितने कहते औचारिक संहिता ये सब ट्रांसलेट होकर वहाँ पर पहुँचे, ग्रीस से इतना सारा कुछ मवाद साइंस पर आके तर्जुमे हुए, बुद्धिस्ट टेक्स्ट ट्रांसलेट हुए। तो ये सब पीरियड था जहाँ एक्लेक्टिसिज्म देखने को मिलता है, जहाँ इस्लाम ने ये कभी कोशिश नहीं किया कि किसी नॉन इस्लामिक ट्रेडिशन को दूर रखा जाए। तो उस पीरियड का 11th-12th century से एक क्लोजर हमें देखने को मिलता है इस्लामी तारीख में। इट इज अनफॉर्चुनेट दैट दिस लेटर फेज इज बीइंग ग्लोरिफाइड एंड इस्लामिक सिविलाइजेशन इंक्लूडिंग इट्स साइंस इज बीइंग प्राउडली प्रोजेक्टेड एज अ मोनोलिथ सोलली डिपेंडेंट ऑन कुरानिक रेवलेशन एंड दिस इज समथिंग विच आई फाइंड लिटिल प्रॉब्लमेटिक विच इज एब्सोल्युटली अहिस्टोरिकल इफ यू गो बाय द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम इटसेल्फ, कि इस्लाम की जो अपनी तारीख है वो इस पोजीशन को आपकी जस्टिफाई नहीं कर सकती। टुडेज फंडामेंटलिस्ट टेक अ डेलिबरेटली एंटीक्वेटेड स्टांस, आइदर साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन एंड थियरी मस्ट बी मेड टू फिट द अनऑल्टरेबल टेक्स्ट ऑफ स्क्रिप्चर्स और इट मस्ट बी शोन दैट दोज स्क्रिप्चर्स एंटिसिपेटेड मॉडर्न साइंटिफिक फाइंडिंग्स। गिवन दैट द कुरान डिड नॉट एंटिसिपेट और कैन नॉट लेजिटिमेट मैनी मॉडर्न डिस्कवरीज, it becomes necessary to disaffirm those discoveries and to divide science itself along cultural lines, that is to fabricate an Islamic science consistent with the Quran in opposition to Western science unsuitable for Islamic societies because its epistemology is basically in conflict with the Islamic view.
Maulana Azad found the whole thing absolutely fallacious. If you go into his writings, उन्होंने साफ तौर से कहा कि साहब ये understanding बिल्कुल ही un-Islamic है. इस्लाम में इस तरह का कोई इस गुंजाइश कहीं नहीं है. To say that Islam and modern science are contradictory or pursuit of science leads to atheism. उन्होंने ये भी कहा कि साइंस पढ़ने से कोई खुदा में एतकाद ख़त्म नहीं होता है और एथिज़म का साइंस पढ़ने से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि ये भी एक डिबेट उस वक्त भी चल रही थी, आज भी बहुत सारी ये डिबेट इस बारे में होती रहती है. वाइल स्पीकिंग एट अ सिम्पोजियम इन 1951 मौलाना आज़ाद क्लियरली स्पेल्ट आउट द कॉम्पेटिबिलिटी ऑफ ईस्ट एंड वेस्ट इन द फॉलोइंग वर्ड्स एंड आई कोट हिज वेरी क्रूशल वेरी इंपॉर्टेंट स्पीच. ही सेड द ईस्टर्न कंसेप्शन ऑफ मैंस स्टेटस is not only consistent with the progress of Western science, but in fact offers an intelligible explanation of how scientific progress is possible. If man were merely a developed animal, there would be a limit to his advancement. If, however, he shares in God's infinity, there can be no limit to the progress and he can achieve what he can achieve. Science can then march from triumph to triumph and solve many of the riddles which trouble man even to this day, unquote. Maulana Azad emphasized further in his address that science is neutral. Now, this understanding of Maulana Azad can be questioned by philosophers of science today. And I am part of that history and philosophy of science. There are debates in history and philosophy of science, which I don't want to raise here because we are not discussing those issues. Lekin Maulana Azad का ही अपनी अंडरस्टैंडिंग थी एज अ मैन हु वॉज अ फिलोसोफर हु वॉज इंटेलेक्चुअल नॉट अ साइंटिस्ट दैट साइंस इज न्यूट्रल इट्स डिस्कवरीज कैन बी यूज्ड इक्वली टू हील एंड टू किल इट डिपेंड्स अपॉन द आउटलुक एंड मेंटेलिटी ऑफ द यूजर वेदर साइंस विल बी यूज्ड टू क्रिएट अ न्यू हेवन ऑन अर्थ और टू डिस्ट्रॉय द वर्ल्ड in a common configuration. If we think of man as only a progressive animal, there is nothing to prevent his using science to further interests based on the passions he shares in common with animals. If, however, we think of him as an emanation of God, he can use science only for the furtherance of God's purpose, that is, the achievement of peace on earth and goodwill to all men. So now, this understanding of Maulana Azad is very very clear. He says that science mein koi burai nahi hai. Science ka to istemal acha bura ho sakta hai. Aap atom bomb bana sakte hain, aap roti rozi ke liye aur achhi zindagi guzarne ke liye science ka istemal kar sakte hain, technology ka. Ye kabhi nahi kaha ki ye science buri hai, ye science un-Islamic hai, is science se aap dur rahiye, aap apne liye कुरान बेस्ड साइंस का ईजाद कीजिए, इस साइंस से आप फासला रखें. ये उन्होंने कहीं भी किसी भी स्पीच में किसी भी राइटिंग में ना तर्जुमान लिखते वक्त कहा है, ना उसके बाद 10 साल मिनिस्टर रहे. साइंस की तरक्की के लिए बहुत से काम किए, लेबॉरेटरीज बनाई, कॉन्वोकेशन एड्रेसेज हैं उनके, आप कहीं पढ़ लीजिए, कहीं भी कोई जिक्र इस किस्म का नहीं है जहाँ उन्होंने मुसलमानों से या गैर मुस्लिम से ये कहा हो कि ये साइंस आपके लिए जायज़ नहीं है और आपको कुछ और तलाश करने की ज़रूरत है. तो मेरे हिसाब से जो छोटे मोटे फिलोसोफर्स और राइटर्स जिनका कोई कंपैरिजन मौलाना आज़ाद से नहीं हो सकता है, उनकी काबिलियत को अगर देखा जाए, तो मैं चाहूँगा कि हम मौलाना आज़ाद की जो अंडरस्टैंडिंग है इस्लाम की भी और साइंस की भी, उसको सच्चा मानकर उस पर चलने की कोशिश करें, बजाय इसके कि इस तरह के स्कॉलर्स जो अपने इंटरेस्ट में अपने फायदे के लिए कुछ प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं. एज ए इस्लामिक स्कॉलर मौलाना आज़ाद एक्चुअली होल्ड्स अ मच मच हायर स्टेचर. नाउ एज ए मिनिस्टर ऑफ साइंस, जब मौलाना आज़ाद 1947-48 में मिनिस्टर बने, साइंस के मिनिस्टर, जिसका जिक्र आपने सुना, मैं उसमें वो नहीं दोहराऊंगा जो कहा गया ऑलरेडी, उसमें कुछ और बात जो मैं नहीं कही गई है उसको मैं कहना चाहता हूँ. मौलाना आज़ाद ने
के एक साथी थे, साथी क्या, एक ब्यूरोक्रेट, साइंस ब्यूरोक्रेट, जिनका नाम आपने सुना होगा, डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर। डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर यूजीसी के पहले चेयरमैन थे, सीएसआईआर के पहले डायरेक्टर जनरल थे और एजुकेशन सेक्रेटरी थे, और मौलाना आजाद के बहुत नज़दीक थे। मौलाना आजाद के मिनिस्टर बनने से पहले ही उनका ताल्लुक मौलाना से था और मौलाना को उन्होंने बड़ा इम्प्रेस किया। रीज़न उसका यह था, बिसाइड्स कि वो एक बड़े अच्छे फिजिकल केमिस्ट थे और अच्छी डिग्रियां इंग्लैंड से और हिंदुस्तान से, उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे, बहुत साइंस में बहुत अच्छा काम था। उसके अलावा वो एक बहुत अच्छे उर्दू के शायर थे, शांति स्वरूप भटनागर। उर्दू से उनका बड़ा लगाव था। मौलाना आज़ाद के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज था कि उनका साथ काम करने वाला आदमी ऐसी इंपॉर्टेंट पोजीशन में डायरेक्टली उस जबान में उनसे बात करे जिस पर उनकी मास्टरी थी। तो ये एक बहुत बड़ा कंफर्ट लेवल था दोनों के बीच में, जिसके बारे में बहुत लोग कम बात करते हैं, लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैक्टर था कि मौलाना आज़ाद ने उनके साथ मिलके जिस तरह से काम को आगे बढ़ाया, उर्दू एक बहुत बड़ा फैक्टर था। शांति स्वरूप भटनागर के बारे में लोग अगर यहाँ, तो मुझे लगता नहीं कि उनकी बैकग्राउंड के बारे में लोगों को वाकफियत ज़्यादा होगी। वो बहुत ही, मतलब उर्दू के हिसाब से बहुत ही इलस्ट्रियस, बहुत ही नामी परिवार फैमिली से थे। हरगोपाल तुफ्ता, आपने शायद नाम सुना हो, हरगोपाल तुफ्ता जो गालिब के शागिर्द थे, बड़े अच्छे शागिर्दों में थे उनके, शांति स्वरूप भटनागर उनके नवासे थे, हरगोपाल तुफ्ता उनके नाना थे। तो उस फैमिली से ज़ाहिर है कि शांति स्वरूप भटनागर ने काफ़ी कुछ खून में था उनके, उर्दू से मोहब्बत, और घर में जो लाइब्रेरी थी फारसी और उर्दू की किताबें जो सब उन्होंने गिफ्ट के तौर पर उनको हासिल हुई, उन्होंने बाद में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को गिफ्ट किया था शांति स्वरूप भटनागर ने खुद। तो ये एक बहुत बड़ा एक इक्वेशन था मौलाना आज़ाद का शांति स्वरूप भटनागर के साथ, कि दोनों ने मिलके 12 साइंटिफिक रिसर्च लेबॉरेटरीज़ का नेटवर्क इस्टेब्लिश किया, IIT खड़गपुर इस्टेब्लिश किया, और उसके साथ साथ इतने सारे और इंस्टीट्यूशंस, साइंस से जुड़े इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशन से जुड़े इंस्टीट्यूशंस, इंक्लूडिंग UGC, दोनों ने मिलके। अब इसमें एक और बड़ी कंट्रोवर्शियल तो नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से नहीं है कंट्रोवर्शियल, लेकिन आमतौर से लोग इस बारे में मौलाना आज़ाद को जोड़ते ही नहीं है, क्योंकि साइंस का जब नाम आता है तो सीधा जवाहरलाल नेहरू पर हम लोग जाते हैं कि मौलाना आज़ाद एज ए मिनिस्टर उनका रोल कोई जिक्र नहीं करता है। आमतौर से लोग कहते हैं कि साहब नेहरू वॉन्टेड टू बिल्ड टेम्पल्स ऑफ साइंस, विच इज़ ट्रू, आई एम नॉट कंटेस्टिंग दैट। नेहरू ऑफकोर्स हैड अ पैशन फॉर साइंस एंड मॉडर्न साइंटिफिक डेवलपमेंट, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मौलाना आज़ाद का रोल उस नेहरू की जो शेडो है उसमें आप बिल्कुल अंडरमाइन हो जाता है, उसके बारे में लोग कम बात करते हैं। हमें ये देखना यह है कि उस बड़ी परछाई से हटाकर मौलाना आज़ाद को देखा जाए और उनके रोल को एज ए मिनिस्टर ग्राउंड लेवल पर, मेन काम तो वही करते थे, नेहरू वॉज लुकिंग आफ्टर द होल कंट्री, बट दैट द डे टू डे वर्क, द पॉलिसी इश्यूज, द सॉर्ट ऑफ टीम ही हैड इन द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ये एक और इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट है जो हमारे हिंदुस्तान में हमने खो दिया है पिछले सालों में, जो मौलाना आज़ाद ने शुरू किया था। अगर आप उनके डिपार्टमेंट के सेक्रेटरीज को देखें और उनके नाम आप देखें तो किस किस्म के लोग हैं, प्रोफेसर ताराचंद जो बड़े अच्छे हिस्टोरियंस में थे अपने टाइम में, वो उनके एजुकेशन में सेक्रेटरी थे, ख्वाजा गुलाम सैदैन जो बहुत बड़े एजुकेशनिस्ट थे खुद, वो वहाँ पर शामिल हैं उनकी पॉलिसी फॉर्मुलेशन में, प्रोफेसर हुमायूं कबीर जो एक खुद एक बहुत बड़े राइटर और बहुत बड़े थिंकर हैं, एजुकेशन थिंकर, वो उनके साथ शामिल थे, प्रेम कृपाल जो उन्होंने बाद में बहुत कुछ लिखा वो वहाँ मौजूद थे। तो ये इस तरह की टीम थी, और शांति स्वरूप भटनागर, ये एक ट्रेंड जो मौलाना आज़ाद ने शुरू किया 10 साल तक उसको कायम रखा, वो धीरे धीरे हम लोगों ने बदल दिया, और हमारे जो IAS लॉबी है इट टुक ओवर, हर चीज़ में IAS लोग आते हैं, उसमें कोई एक्सपर्ट उस एरिया का बिल्कुल गायब हो गया। मौलाना आज़ाद ने ये एक चीज़ शुरू की थी जो जिसका फ़ायदा हमारे
पोस्ट इंडिपेंडेंट डेवलपमेंट में नए जो हमारे इदारे बने उसको उनको कामयाबी के साथ उनको एस्टेब्लिश करने में मौलाना आज़ाद ने कर पाए। आज वो सारा ट्रेंड ऑलमोस्ट रिवर्स्ड है, उसमें कुछ हमें देखने को नहीं मिलता है। आखिर में मैं कुछ कल्चर पर कहना चाहता था, लेकिन काफ़ी कुछ चीज़ी साहब ने आपके सामने कुछ बहुत कुछ कह दिया, उसमें कुछ ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। म्यूज़िक के बारे में कहा चिश्ती साहब ने, और कल्चर की जब बात होती है तो मौलाना आज़ाद मिनिस्टर ऑफ कल्चर सिर्फ ऐसे मिनिस्टर ऑफ कल्चर नहीं थे कि जैसे आजकल बनते हैं, जब कोई भी डिपार्टमेंट देना ही है किसी ना किसी को, मतलब वो उन लोगों में नहीं थे। वो मिनिस्टर थे इस कमिटमेंट के साथ कि वो कुछ जानते हैं, उनका अपना पर्सनल इंटरेस्ट है, चाहे वो एजुकेशन हो, कल्चर हो और साइंस हो, जिनके बारे में वो लिखते रहे हैं, बोलते रहे हैं मिनिस्टर बनने से पहले। लाइक साइंस की बात कीजिए, अल हिलाल में 1912-13 में वो साइंस पर लिखते थे, स्पेशल कॉलम्स ट्रांसलेट करके तर्जुमे करके उन्होंने छापे। तो ये कहना कि साहब वो साइंस के मिनिस्टर कैसे बना दिया उनको साइंस से क्या मतलब? साइंस का कमिटमेंट या साइंस से कमिटमेंट वो 1913-14-12-15 तक आपको देखने को मिल जाएगा। उसकी फाइल आप उठा के देखिए, उसमें बहुत कुछ मिलेगा जिसमें साइंस पर वो लिखते हैं। उसी तरह से एजुकेशन पर उनका कमिटमेंट है, उसी तरह से कल्चर में मौलाना आज़ाद का कमिटमेंट कल्चर मिनिस्टर बनने से पहले है। लाइक म्यूजिशियन, म्यूजिक के बारे में पर्सनली सितार बजाना सीखना, प्रोफेशनल ट्रेनिंग हासिल करना, मसीदा खान को कैसे तैयार किया उन्होंने अपनी शागिर्दी अपने उस्ताद बनाने के लिए, और छुप छुप के किस तरह से जाते थे, वो उससे उनका कमिटमेंट जाहिर होता है कि वो किस किस्म का कमिटमेंट उनका म्यूज़िक के लिए था। और जो उनके ख्याल थे, जो सबसे बड़ा लाइक गुवारे खातिर में जो सबसे बड़ा ख़त है, जितने लेटर्स लिखे हैं, सबसे बड़ा ख़त जो उन्होंने लिखा है वो अपने दोस्त को, वो म्यूज़िक पर है। बाकी सब खत मुसलमान हैं, उनको कम से कम ये सबक लेना चाहिए कि भैया इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। मौलाना आज़ाद अगर ये कह सकते हैं तो आप मौलाना आज़ाद से बड़े स्कॉलर तो नहीं हैं। तो ये जो एक छोटी मोटी चीज़ों को लेकर एक मतलब ये आज के कॉन्टेक्स्ट में रिलेवेंस है मौलाना आज़ाद की, उनके ख्याल की, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो म्यूज़िक हो, चाहे वो कल्चर के और इशूज़ हों, कि एक एतकाद को, फेथ को, इस्लाम को हाईजैक करना, वल्गराइज करना, उसको अपने हिसाब से इस्तेमाल करना, ये एक बहुत ही ख़तरनाक ट्रेंड है जो हमारी आगे आने वाली जनरेशन के लिए ख़तरनाक है। उसको एक बहुत सी कमियां उसमें पैदा करता है, उसमें बहुत सी कहना चाहिए कि गरीब करता है अपने कल्चर को, मज़हब को, क्योंकि बहुत सी चीज़ें आप उससे आप खो देंगे, आपको हासिल नहीं हो पाएंगी। तो मौलाना आज़ाद की जो कमिटमेंट है वो साफ तौर से मिनिस्टर बनने से पहले आपको मिल जाएंगे, कितना पुख्ता कमिटमेंट उनके थे। एक चीज़ आखिर में कह के मैं ख़त्म करूँगा, जो चिश्ती साहब ने नहीं कही, मैं वही बात सिर्फ टच कर रहा हूँ, क्योंकि जो चीज़ आप सुन चुके हैं उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। मिनिस्टर बनने के कुछ दिन बाद शुरू में ही उन्होंने एक ख़त लिखा सरदार पटेल को, और इससे फिर उनका एक कमिटमेंट जाहिर होता है। वो उस ख़त में लिखते हैं दो इशू उन्होंने उठाए, एक म्यूज़िक और दूसरा ज़बान, क्योंकि सरदार पटेल होम मिनिस्टर के साथ साथ ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी थे। तो मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि साहब मुझे माफ़ कीजिए कि मैं आपके डिपार्टमेंट में दखल दे रहा हूँ, ये आपका डिपार्टमेंट है, मैं तो इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं इस ऑल इंडिया रेडियो को सुनता हूँ और ऑल इंडिया रेडियो की जो फॉरेन सर्विस है और जो म्यूज़िक प्रोग्राम्स हैं उनको बड़े गौर से सुनता हूँ, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारी ऑल इंडिया रेडियो की म्यूज़िक सर्विस बहुत ख़राब है, और लगता ये है कि सिफारशी लोग भर्ती कर लिए गए। ये उस वक्त 47-48 में कह रहे हैं, ये तबला बजाने वाले भी, वोकल म्यूजिशियंस भी, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिशियंस भी, वो सब सिफारशी हैं मुझे लगता है, और आपने उसमें दिलचस्पी लगता है ज़्यादा नहीं दिखाई है, आपको वक्त शायद नहीं मिला है। मैं चाहता हूँ कि आज़ादी के बाद
क्योंकि अंग्रेज़ों ने हमारी इस म्यूज़िक को, ट्रेडिशन को बढ़ावा नहीं दिया, उनका कोई दिलचस्पी नहीं थी। आज़ाद होने के बाद हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपनी इस ट्रेडिशन को मजबूती के साथ आगे बढ़ाएं, लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली नहीं हो रहा है। और मैं वही आगे लिखते हैं कि आपको शायद मालूम नहीं होगा कि मैं तो प्रोफेशनल म्यूजिशियन हूँ खुद, इसलिए मैं मिनिस्टर की हैसियत से नहीं लिख रहा हूँ, मैं एक म्यूजिशियन की हैसियत से लिख रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ कि आप अपने सेक्रेटरी को, जो इंचार्ज है इस ऑल इंडिया रेडियो का, उसको मेरे पास भेज दें, अगर आपको एतराज़ ना हो, साथ में ये भी लिख दिया। और मैं उनको गाइड करने को तैयार हूँ कि किस तरह से हम अपनी हिंदुस्तान की म्यूज़िक को एक पुख्ता तौर से आगे बढ़ा सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से मौलाना आज़ाद के कमिटमेंट्स जाहिर होते हैं। आज के मिनिस्टर और मौलाना आज़ाद की जो शख्सियत है, उसका भी आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि किस तरह के कमिटमेंट थे और किस किस्म के मिनिस्टर थे। और आज के मुसलमानों के कमिटमेंट को भी देख सकते हैं, चाहे वो म्यूज़िक का हो, या साइंस हो, चाहे एजुकेशन हो, और मौलाना आज़ाद के कमिटमेंट और उनका इस्लाम। तो ये उनकी जो पर्सनैलिटी है, जो उनका जो की जो शख्सियत है, उसकी अहमियत आज की ज़िंदगी में, आज के मुसलमानों के लिए और हिंदुस्तान के लिए, दोनों के लिए ही बहुत ही अहमियत रखती है। और मुझे लगता है कि इस सेमिनार के बाद इन सब चीज़ों पर आगे कल शाम तक और तफसील से बात होगी, और कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ निकलेगी जिससे कम से कम मुल्क का नहीं तो कम से कम मुसलमानों का के लिए कुछ रास्ता, रोशनी कहीं दिखाई देगी, जो काफ़ी हद तक बहुत एम्बिग्यूटी भी है और बड़ी परेशानी भी है, लोगों को पता नहीं चलता क्या करें। तो मेरे ख्याल से मौलाना आज़ाद एक ऐसी शख्सियत है जिससे आपको कुछ, आज के मुसलमानों को कुछ रास्ता मिल सकता है, और उसी को तलाश करने के लिए हमें जाना चाहिए। शुक्रिया।